हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग आ चुके हैं एक नया वीडियो में। और इस वीडियो में हम लोग करेंगे एक दूसरी वाला आउटलाइन। तो आउटलाइन करने से पहले वाला जो वर्क था हमारा, वो वाला हम लोग जैसे ईजल से उठा लिया और नया वाला एक पेपर यहाँ पर चिपक दिया। जो लोग ये पहले वाला वर्क नहीं देखे हो तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगा, तो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। और ये वाला वीडियो का आउटलाइन पार्ट अभी हो रहा है, आप लोग देखिए किस तरीके से हो रहा है। ये वाला ड्राइंग हम लोग करेंगे। ये वाला जो बच्चा लोग जो खेल रहा है, तो इसका ड्राइंग हम लोग करेंगे। तो किस तरीके से मैं यहाँ पर कर रहा हूँ, पहले पेज को ऊपर नीचे से दोनों टाइप से डिवाइड कर लिया। और डिवाइड करने के बाद क्या किया, जहाँ पर जो है उसी पोजीशन में उसको रखना है। तो इसलिए पहले ये वाला लाइन खींचा था मैंने मिडिल से। उसके बाद राइट साइड में जो घर है वो 2-3 हम लोग कर लिया। उसके बाद यहाँ पर भी कुछ घर है, यहाँ पर हाँ इस तरीके से कुछ कर रहे हैं हम। और उसके बाद हम लोग बनाएंगे फिगर कहाँ पर है, किस डायरेक्शन में है, वो भी हम लोगों को इमेज से देखना पड़ेगी अच्छे से। पहले तो ऑब्जर्व करना है, ऑब्जर्व करके कहाँ पर है वहाँ पर पहले मार्क लगाना है। और उसके बाद जो शेप है उसकी तो जो ढांचा है उसको तैयार करना है। और ढांचा तैयार करने के बाद हम लोगों को वहाँ पर कार्प लाइन ऐड करना है। पहले कार्प लाइन ऐड करना मेरी तरफ से तो थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड काम है और उसे गलती भी ज़्यादा होने वाला है, तो इसलिए मैंने पहले शेप को ऐड कर लेता हूँ और उसके बाद कार्प लाइन ऐड करता हूँ। इससे तो मेरा अच्छे से बन जाती है। और किसी को भी मत कॉपी करो, ठीक है। तो आपको जिसका भी काम पसंद है जो पसंद है वो आप पहले घर में प्रैक्टिस करो, ज़्यादा से ज़्यादा ऑब्जर्व करो इमेज को और प्रैक्टिस करते रहो। ऐसे ही तुम्हारा काम इम्प्रूव होती जाएगी। बाकी आप ये वाला जो ड्राइंग मैंने यहाँ पर आउटलाइन कर रही हूँ, ये आप फॉलो कर सकते हो मैंने किस तरीके से यहाँ पर किया, ठीक है। तो ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए, चैनल में नया हो तो सब्सक्राइब कीजिए। तो ऐसे ही इसका भी एक कलर वाला पार्ट आएगा। ये वाला जो ड्राइंग है ये हम लोग करेंगे वाटर कलर से। और ये है मेरा प्रैक्टिस वर्क, तो हम लोग ज़्यादा यहाँ पर डिटेलिंग करेंगे नहीं, पर डिटेलिंग करेंगे थोड़ा सा, ठीक है। ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ। आज के लिए कुछ इतना ही, मैं अलविदा लेती हूँ आपसे। आप देखते रहिए ये वाला वीडियो और एंजॉय।